बात सुनते। बोलो। हाँ शिव, बिजी थे? नहीं, कुछ काम था। पिछली बार एक बात बताना भूल गया था, बाकू को, युनताक को, और मुझे। पता है कि तुम अपने दोस्त से मिलने हॉस्पिटल जाते हो। हम जानते हैं उसकी हालत कैसी हुई, पर मेरा मानना है कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। बस यही बताना था कि तुम्हारी कोई गलती नहीं है। मेरे दोस्त ने कहा मेरी गलती नहीं थी।